आजू, आजू, ये स्नीज रुक क्यों नहीं रही है? अभी तुम्हारी नोज बर्स्ट होने वाली है। आजू, आजू, क्या हुआ बच्चों? अभी की स्नीजिंग रुक ही नहीं रही। चलो देखते हैं हम स्नीज क्यों करते हैं। पर कैसे? चलो चलें। नाक हमें बचाती है जब धूल, मिट्टी या मिर्ची उसके अंदर जाती है। ओह, तो मेरी स्नीज से धूल मिट्टी नाक से बाहर निकल जाती है। आजू! स्नीज नाक को साफ करती है।